जैसे जाएंगे उधर उधर देखेंगे तिरुपति पर खड़ा है না তো এই সবটাই দরকার ছিল। আরে ভালো ঘোরা मेजर लैंडस्लाइड गोदावरी महानदी के बीच जो रेस्टोर हुआ है 13, 12, 14 में, और उसके बाद हम लोग ट्रायल चलाए हैं और आज से अप्रूव ट्रेन हम लोग चलाएंगे। ये ट्रेन परमिशन मिल गया है और हम लोग यहाँ से डायरेक्ट ट्रेन सर्विस चालू कर रहे हैं पैसेंजर के लिए। It's a very special feeling, you know. Train opens after 5 years, and I'm the first passenger to be on. So, yeah, great. You know, I didn't expect that, to be honest. I thought I would just take the jeep, but the train is open, so